हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गोविंद सिंह और आज मैं आप फिर आया हूं आपके पास एक नई टॉपिक के साथ। एक टॉपिक है दोस्तों, ये टॉपिक आपको मैक्सिमम लोगों को पता होगा लेकिन आप इसके बारे में शायद जानते ना हो। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों कि मंदिर में जो घंटी लगे होते हैं गेट के बाहर, जब हम आरती करते हैं तो इस घंटी का क्या महत्व होता है, ऐसे क्यों, कैसे बजाना चाहिए और क्यों बजाना चाहिए, इसका मैं आपको साइंटिफिक को भी दूंगा रीजन की इसलिए इसे किस लिए लगाया हुआ होता है। तो दोस्तों, आपने मंदिर में जाते ही घंटी तो आप हमेशा देखते होंगे लेकिन आपने शायद कभी ध्यान नहीं दिया होगा कि आखिर ये होता किस लिए है, इसे किस लिए लगाया गया है। बजाने का सही तरीका बहुत कम लोगों को पता होता है। इसका साइंटिफिक रीजन अगर देखा जाए तो इसका ये है कि दोस्तों, जैसे कि मान लीजिए हम जब कुछ टाइम पास करना होता है तो हम अपने मोबाइल में लग जाते हैं, टीवी में लग जाते हैं, सीरियल देखने के लिए, क्रिकेट देखने के लिए मोबाइल पे नेट चलाने लग जाते हैं, कोई गाना सुन लेते हैं या फिर सो जाते हैं। हम तो यही करते हैं, हमारे पास कुछ करने को है ही नहीं। लेकिन यही जब बात भगवान पे आता है तो भगवान ने ना तो नेट चलानी हो, ना टीवी देखनी हो और ना ही उन्होंने सोना है। फिर भगवान क्या करें? तो फिर दोस्तों, भगवान क्या करते? भगवान अपने साधना में लीन हो जाते हैं और उस साधना में लीन रहते हैं। जब साधना में लीन रहते हैं तो उन्हें कुछ पता नहीं चलता कि आसपास क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, कौन आया कौन गया। और उस बीच यदि आप डायरेक्ट आ जाते हो तो भगवान को कुछ नहीं पता आपने वहाँ पर आकर के उनके लिए क्या किया क्या नहीं किया, उनके लिए क्या लाए, उनको क्या दिया क्या नहीं दिया। लेकिन वही आप अगर घंटी बजा के आते हो तो भगवान अपने ध्यान मुद्रा से जाग जाते हैं और जब जाग जाते हैं तो उन्हें सब पता होता है कि आपने क्या किया है, आपने किस भावनाओं से कैसा कितना पूजा किया है, कितना मेहनत किया पूजा पाठ में। और एक बात और दोस्तों, यदि आप जब जाने लगते हैं मंदिर से तो मंदिर में जाते हुए आपको मंदिर का जो घंटी है वो घंटी नहीं बजानी चाहिए। क्योंकि इसका एक और मैं आपको अगर एग्जाम्पल के तौर पर कहूँ, आप किसी के घर में जाते हो तो जाने के लिए उनका गेट बंद होता है, ठीक है ना। मंदिरों में तो पुजारी गेट खोल के रखते हैं लेकिन घर में तो कोई गेट खोल के नहीं रखता ना। तब आप जब जाते हो तो घंटी बजाते हो, बंदा सो रहा होता है, सो के उठ के आता है, ये बेचारा गेट खोलता है, गेट खोल के आपको अंदर ले जाते हैं, आपको चाय पानी का सेवा करता है, सेवा वेवा करके जब आप जाने लगते हो तो चले जाते हैं। लेकिन आपने कभी ऐसा किया, आपने कभी भी किसी के घर में भी जाते हुए बैल बजाया? आते हुए तो आप बैल बजाते हो, बेचारे सो रहे हैं, काम कर रहे हैं, खाना खा रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, उनका गेट बंद है, आप जा ही नहीं तो बैल बजाते हैं तो उनको पता लगता है गेट पे कोई आया है तो आके गेट खोलते हैं। लेकिन आपने जाते हुए कभी किसी का बैल बजाया? नहीं बजाया ना। ठीक वही बात है, मंदिरों में भी आपको जाते हुए घंटी नहीं बजानी चाहिए, आते हुए घंटी बजानी चाहिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं। और आप में से कुछ ज्योतिष भी होंगे जो इस वीडियो को देख रहे होंगे, आपका इस बारे में क्या ख्याल है, आप हमें कमेंट कर सकते हो ताकि हमारे दर्शकों को भी इसके बारे में पता चल सके। जो सही बात है हर किसी को पता नहीं है, बताने की जरूरत है। तो आप लोगों से भी निवेदन है कि आप सही बात लोगों तक पहुंचाएं ताकि लोगों को ये समझ में आए उन्हें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, क्या सही है। धन्यवाद दोस्तों। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो जरूर एक लाइक का बटन दबा दीजिए और चैनल के नीचे सब्सक्राइब का बटन है तो दबा दीजिए। धन्यवाद दोस्तों। देश को बताते हैं आखिर क्या है सैनिकों को अदृश्य कर देने वाली चीनी चाल का वायरल सच।